क्योंकि ऊपर वाला वो नहीं करता जो आपको अच्छा लगता है, बल्कि वो करता है जो आपके लिए अच्छा होता है। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है आरजे कार्तिक। आपके लिए एक छोटी सी कहानी, एक सेल्स मैनेजर की जो पिछले 2-2.5 साल से कंपनी में काम कर रहा था। वो हर चीज़ के लिए ऊपर वाले का धन्यवाद करता था। उसको लगता था कि उसकी जो जॉब लगी है ऊपर वाली कृपा से लगी है। हर पल के लिए, हर क्षण के लिए, हर मोमेंट के लिए ऊपर वाले का थैंकफुल था। घर से निकलता था ऊपर वाले को प्रणाम करके वापस पहुंचता था, प्रणाम करता था, आपने मुझे पहुंचा दिया।